अस्सलाम वालेकुम। मैं तौसा बिराज की डाउन स्ट्रीम पर अभी मौजूद हूँ। तो आप देख सकते हैं, लहरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पानी की सतह मज़ीद बुलंद होती जा रही है। देख लें आप, पीछे मेरे आपको नज़र आ रहा होगा पानी की लहरों से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी सतह बुलंद होती जा रही है। जी।